हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल। आप सभी का मेरे चैनल पर फिर से एक बार तहे दिल से स्वागत है। दोस्तों आज मेरे पास एक पगारिया का 4+1 स्पीकर आउट वाला जो ऊपर साउंड सिस्टम वाला जो होम थिएटर है वो रिपेयरिंग करने के लिए आया है। इसमें क्या प्रॉब्लम है वो मैं अभी आपको दिखाता हूँ। देखिए, अभी मैं मेन स्विच ऑन कर रहा हूँ। देखिए दोस्तों, एफएम तो ऑन हो गया। देखिए इसका साउंड कैसे फड़फड़ा रहा है। चाहे वो एफएम हो, यूएसबी कनेक्टेड हो या ब्लूटूथ कनेक्टेड हो, ये साउंड फट रहा है और उसके लिए हमारा जो गाना सही ढंग से नहीं सुनाई दे रहा है। देखिए दोस्तों, अभी मैं ये यूएसबी पेन ड्राइव लगाकर आपको इसका भी साउंड सुनाता हूँ। देखिए दोस्तों, ये मेन प्रॉब्लम है इसमें। तो ये जो फॉल्ट है, यह अभी मैं आपको इसका सॉल्यूशन दिखाने वाला हूँ। तो आप सभी मेरे साथ बने रहिए दोस्तों। अभी मैं इसका पीछे का कवर खोलकर आपको इसके अंदर का सर्किट पीसीबी दिखाता हूँ दोस्तों। तो देखिए मेरे साथ। देखिए दोस्तों, ये 4.1 स्पीकर आउट होम थिएटर है। ये इसके 4 स्पीकर आउट है और ये इसका मेन सब वूफर है। तो इसके चारों स्क्रू मैंने खोल दिए, टोटल जो स्क्रू थे। अभी मैं इसे खोलकर आपको अंदर का सर्किट दिखाता हूं दोस्तों। देखिए आप। देखिए दोस्तों, ये इसका सर्किट है। इसमें 4 स्पीकर के लिए 2 ही आईसी लगाई है दोस्तों। ये देखिए, ये 2 और एक सब ऊपर के लिए, यानी 3 आईसी पे 5 स्पीकर चल रहे इसके। ये TDA 2030 नंबर की आईसी है दोस्तों। अभी इसे मैं आपको फिर से एक बार ऑन करके इसका साउंड फिर से सुनाता हूँ और फिर इसका प्रॉब्लम जो है हम सॉल्व करेंगे दोस्तों। म्यूजिक तू ही तो मन्नत मेरी, तू ही रूह का सुकून, तू ही की ठंडक, तू ही दिल की है दस्तक। और कुछ ना जानू मैं, बस इतना ही जानू, तुझ में रब दिखता है यारा, मैं क्या करूं। तुझ में रब दिखता है यारा, मैं क्या करूं। सजदे सर झुकता है यार। देखिए दोस्तों, इसमें हमिंग भी आ रहा है और सिर्फ ये साउंड बच रहा है। इसका ऊपर जो है, ऊपर नहीं बच रहा है दोस्तों। देखिए, ये 5 इंच का ऊपर है इसके अंदर। अभी हम इसका फॉल्ट सॉल्व करने की कोशिश करेंगे और फॉल्ट सॉल्व करके मैं आपको इसका दिखाता हूँ। तो आप देखते रहिए। दोस्तों, इस होम थिएटर के सर्किट को, पीसीबी को रिपेयर करने से पहले
मैं आपको इसके सर्किट के बारे में जानकारी देता हूँ। देखिए दोस्तों, इसमें 3 आईसी यूज किए, एम्पलीफायर आईसी, साउंड आउट स्पीकर के लिए, 2 आईसी 4 स्पीकर आउट के लिए, इसके लिए, और एक आईसी जो है यहाँ की ये होम थिएटर के लिए। अभी भी हमारा ये सर्किट चालू है। और इसमें दोस्तों देखिए, ये 2 जो दी है आईसी F4558, इस नंबर की जो आईसी है दोस्तों, देखिए ये जो है ये सब वूफर के लिए दी है, और ये आईसी जो है बास ट्रिबल के लिए दी है दोस्तों। ये आईसी भी सेम है, F4558। ये 5 वोल्ट आईसी दी है। हमारा जो पैनल बोर्ड है आगे का, FM USB और ब्लूटूथ के लिए जो सर्किट बोर्ड है यहाँ पे, इसके लिए ये 5 वोल्ट सप्लाई ज़रूरी है दोस्तों। तो ये यहाँ से इस आईसी से वहाँ जाता है। और ये मेन जो ट्रांसफार्मर है ये 15015 2 एम्पियर का है दोस्तों। तो अभी मैं आपको इसके सर्किट के बारे में तो बता दिया। तो अभी मैं आपको इसमें ये फॉल्ट क्यों हुआ इसके बारे में बताता हूँ। इसमें ज़्यादातर दोस्तों क्या होता है, ये जो फ़िल्टर रहते हैं सप्लाई के, कोई भी फ़िल्टर, ये पावर सप्लाई के या इस सर्किट में जो भी है इलेक्ट्रोलाइटिक कैपेसिटर, कोई भी लीक हो, फटा हो, शॉर्ट हुआ हो, ओपन हुआ हो, तो ऐसा डिस्टर्ब साउंड आता है दोस्तों। या फिर ये जो छोटे छोटे पीएफ है, डिस्क पीएफ, ये लीकेज होने से भी ऐसा फॉल्ट होता है दोस्तों। या फिर सप्लाई हमारा जो है सर्किट में जो आईसी में जो सप्लाई जाता है, चाहे वो एम्पलीफायर आउट आईसी को या प्री एम्पलीफायर को या हमारे फ्रंट पैनल बोर्ड के सर्किट के ट्रांजिस्टर या आईसी को जो सप्लाई जाता है, वो डीसी फिल्टर ना होने से भी ऐसा फॉल्ट होता है दोस्तों। तो अभी मैं इसका सर्किट नीचे से आपको दिखाता हूँ और इसका वोल्टेज भी चेक करके हम इसका आगे का फॉल्ट सॉल्व करेंगे दोस्तों। इसमें मुझे कोई फॉल्ट ऐसे दिख नहीं रहे। ये जो इलेक्ट्रोलाइटिक कैपेसिटर वगैरह जो फॉल्टी होते हैं, तो यहाँ पे देखिए हीट होके वैसे इसका टॉप जो है ऊपर उठ जाता है या फिर फट जाता है, या कभी कभार हमें इसे ओपन करके चेक करना पड़ता है। तो अभी पहले हम इसका पीसीबी जो है, पावर सप्लाई जो है, वो चेक करेंगे। तो बने रहिए मेरे साथ। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले हम इस सर्किट के जो सप्लाई वोल्टेज है वो चेक करते हैं। अभी मैंने फिर से ऑन किया है स्पीकर को। दोस्तों अभी भी सेम प्रॉब्लम है। तो अभी पहला हम सप्लाई वोल्टेज, इसका टोटल सप्लाई वोल्टेज कहाँ कहाँ पर जाता है, कितना आना चाहिए, वो चेक करते हैं। देखिए दोस्तों, ये जो 3 पॉइंट है, ये इसके ट्रांसफार्मर थ्रू मेन सप्लाई यहाँ पर आती है। ये 12 वोल्ट हो सकता है, 12012 या 15015 या 18018, ऐसे यहाँ पे वोल्टेज आता है। तो इसमें नॉर्मल दोस्तों 15015 या 12012 ही होगा। तो हम देखते हैं। ये तो यहाँ पर देखिए, अभी ये मैंने ग्राउंड डायरेक्ट कर दिया इसको, कॉमन जो फ्लोटिंग ग्राउंड रहता है, इसका सेंटर पिन, इसके ऊपर मैंने ये मीटर का प्रोड डायरेक्टली कनेक्ट कर दिया है ताकि हमें वीडियो लेने में सहूलियत हो। तो देखिए दोस्तों, ये यहाँ पर तो एसी वोल्टेज है दोस्तों। तो एसी पे ये नहीं बता रहा है, मगर मैं आपको एसी वोल्टेज के ऊपर, डीसी पे नहीं बता रहा है, एसी पे बताता हूँ इसका इनपुट कितना है। देखिए दोस्तों, ये 12.8 वोल्ट एसी वोल्ट आ रहा है और दूसरी तरफ भी 12.8 वोल्ट आ रहा है। ये बीच वाला जो है ग्राउंड है। तो ये 12.8 वोल्ट का ही ट्रांसफार्मर है दोस्तों, 2 एम्पियर वाला। ये
अभी हम इसका डीसी आउटपुट कितना निकलता है, इसमें 4 वे ब्रिज रेक्टिफायर यूज किए हैं दोस्तों। 3 एम्पियर के डायोड यूज किए हैं, 5408 IN 5408 इस टाइप के जो डायोड आते हैं वो देखिए। 12 वोल्ट का ट्रांसफार्मर है, मगर इसमें 16.7 वोल्ट आउटपुट निकल रहा है प्लस वोल्ट। ये दोस्तों फ्लोटिंग ग्राउंड, मेन ग्राउंड है इसका 0 वोल्ट, और यहाँ पर देखिए निगेटिव 16 वोल्ट आ रहा है। तो इसका सप्लाई वोल्टेज तो ओके आ रहा है दोस्तों। यहाँ पे 5 वोल्ट आईसी है, इस पर भी कितना आता है देखो। ये इनपुट 12 वोल्ट आ रहा है और आउटपुट 4.95 यानी 5 वोल्ट इसका बराबर आ रहा है। इसका मतलब ये इसका साउंड आउटपुट में जो सप्लाई चाहिए वो ओके आ रहा है। और ये 3 आईसी जो है देखिए, ये 5 पिन वाला, ये दूसरा, ये तीसरा, ये 2 जो आईसी है, ये दोनों आईसी 2 स्पीकर प्लस 2 स्पीकर, ये छोटे वाले 2-2 इंच के, 2-2.5 इंच के जो स्पीकर है, ऐसे 4 स्पीकर है दोस्तों। ये टेस्टिंग के लिए मैंने एक ही मंगाया था ग्राहक से। और ये जो है सब ऊपर के लिए आईसी है, सेम आईसी है TDA 2030। तो इसके वोल्टेज भी देखते हैं हम। देखिए ये 1 नंबर पिन है, इस पर कोई भी वोल्टेज नहीं आ रहा है। इसका इनपुट पिन है दोस्तों, ये देखिए पिकअप आ रहा है, इसका मतलब ये आईसी सही है। ये होम थिएटर के लिए, सब ऊपर के लिए है। ये 2 नंबर पे भी -0 आ रहा है, 3 नंबर पे -16 वोल्ट आ रहा है, 16.7 3 नंबर पे, 4 नंबर पे 0.01 आ रहा है, 5 नंबर पे प्लस वोल्टेज आ रहा है 16.7 वोल्ट। तो इसके वोल्टेज सही है दोस्तों। ये दूसरा आईसी देखते हैं हम। ये छोटे स्पीकर के लिए है दूसरा, इसके 1 नंबर पे भी 0 वोल्ट आ रहा है, 2 नंबर पे 0, 3 नंबर पे -16 वोल्ट 0.7, ये भी ओके है। ये 4 नंबर है 0.01, और ये जो है 5 नंबर पिन प्लस 16.7 वोल्ट, ये आईसी भी ओके है दोस्तों। देखिए ये 1 नंबर तीसरा आईसी, इस पे और भी 0 आउट इनपुट यहाँ पे आता है ऑडियो इनपुट, तो ये भी इसके ऊपर 0 है। 2 नंबर पे भी 0 वोल्टेज है, 3 नंबर पर -16.7 वोल्ट, 4 नंबर पर 0.01 या 0 जो इस तरफ आ रहा है, और 5 नंबर पे प्लस 16 वोल्ट 16.7 वोल्ट। ये तीनों आईसी दोस्तों ओके है। देखिए इसका एक स्पीकर का जो आउटपुट, स्पीकर का आउटपुट आ रहा है, देखिए 1 नंबर पिन से इसमें इनपुट जाता है ऑडियो इनपुट। तो ये भी देखिए ओके है। दूसरे आईसी में मैंने स्पीकर नहीं लगाया तो वो उसका साउंड हम नहीं सुन सकते, मगर ये तीनों भी ओके है दोस्तों। अभी बचा क्या, ये 5 वोल्ट तो आगे जा रहा है, और ये जो बास ट्यूबल का जो आईसी है, ये सब ऊपर के लिए मेन F4558 यहाँ पे एक लगाया है, और ये बास ट्यूबल के लिए दूसरा आईसी लगाया है, ये F4558 ही है। तो इसके सप्लाई भी हम लोग चेक करेंगे। तो देखिए दोस्तों, ये यहाँ पर ये 1 नंबर पिन है इसका, 1 2 3 4 5 6 7 8। वैसे यहाँ पर भी सेम आईसी है, सेम पिन है। देखिए 1 2 3 4 5 6 7 8। तो दोस्तों इसमें मेन वोल्टेज कहाँ पर आता है मैं आपको बताता हूँ। ये 12012 या 12012 में यहाँ पर इसमें दोस्तों निगेटिव सप्लाई भी दिया है। इसके लिए इसका बूस्ट वोल्टेज यानी सबवूफर का जो बास साउंड आता है वो निगेटिव वोल्टेज मिलने से अच्छा आता है दोस्तों। तो इसमें निगेटिव वोल्ट भी सप्लाई के लिए, आईसी की सप्लाई के लिए यूज़ किया है। तो देखिए इसके 1 नंबर का सप्लाई देखिए,
8.4 वोल्ट है। ये 2 नंबर का 7.7 वोल्ट। ये 3 नंबर ग्राउंड है दोस्तों, 0 वोल्ट है। और 4 नंबर इसका नेगेटिव वोल्ट आना चाहिए दोस्तों। यहाँ पे देखिए, यहाँ पर तो नहीं आ रहा है, 0.7 वोल्ट आ रहा है। यहाँ पे सप्लाई नहीं आ रहा है दोस्तों। 4 नंबर ये 4558 IC के ऊपर ये 5 नंबर पिन है। देखिए यहाँ पर भी 8.3 वोल्ट आ रहा है। ये 6-7 वोल्ट कॉमन किया है, इसे जॉइंट किया है दोस्तों, सोल्डर मार के। इस पे 8.4 वोल्ट आ रहा है और ये 8 नंबर पिन है इसका। इसके ऊपर मेन सप्लाई है दोस्तों 9.3 वोल्ट। तो इसमें दोस्तों इस IC में ये 4 नंबर पिन पे निगेटिव वोल्टेज जो आना चाहिए, ये जो सप्लाई वोल्टेज जितना है 9.3 वोल्ट, उतना ही यहाँ पे निगेटिव वोल्टेज आना चाहिए दोस्तों। ये दूसरे IC पे भी हम चेक करते हैं। देखिए ये यहाँ पे 1 नंबर वोल्टेज पे 0.6 वोल्ट है। 1 और 2 दोनों शॉर्ट है दोस्तों। 3 नंबर पे भी 0.03, 4 नंबर पर भी 0.7 वोल्ट, यहाँ पर भी एब्सेंट है दोस्तों। 5 नंबर पर भी 0.03 वोल्ट है। 6 और 7 कॉमन है, दोनों शॉर्ट है पिन। देखिए यहाँ पर भी 0.69 वोल्ट आ रहा है और 8 नंबर पे 9.3 वोल्ट आ रहा है दोस्तों। इस IC पे सिर्फ 8 नंबर पिन पे जो प्लस वोल्टेज चाहिए वही आ रहा है, बाकी सारे पिनों पे वोल्टेज एब्सेंट है। तो हमें ये देखना पड़ेगा कि इस पे जो निगेटिव वोल्टेज नहीं आ रहा है 4 नंबर पिन पे, वो कहाँ से आ रहा है और क्यों नहीं आ रहा है, इसे अब हम देखेंगे। देखिए 4 नंबर पिन है, ये ट्रैक जो है हम देखते हैं। देखिए ये ट्रैक है, ये शायद रजिस्टर होगा यहाँ से। हाँ देखिए ये निगेटिव वोल्टेज है इसका सप्लाई का मेन। देखिए ये लाइन है, ये निगेटिव -16 वोल्ट ये सप्लाई दोस्तों। देखिए ये PCB के प्रिंट के थ्रू यहाँ से सर्किट से यहाँ पर जो भी रजिस्टर होगा, देखिए यहाँ से इसे ये शायद ओपन होने से इसके 4 नंबर पिन पे देखिए यहाँ पे सप्लाई नहीं आ रहा है। और यही सप्लाई देखिए यहाँ से दोस्तों इसके 4 नंबर पिन पे भी गया है। ये दूसरा जो IC है यह 4558। तो अभी मैं पलटी मार के आपको यहाँ पे रजिस्टर है क्या है दिखाता हूँ, और अगर रजिस्टर है तो उसे हम चेक करेंगे, खोल के निकाल के चेक करेंगे। ठीक है दोस्तों, देखिए दोस्तों ये रजिस्टर है वो माइनस सप्लाई वाला। देखिए 0.7 वोल्ट यहाँ पर आ रहा है और यहाँ पर देखिए कितना आता है। देखिए -16.2 वोल्ट यहाँ पर आ रहा है और यहाँ पर नहीं आ रहा है। इन दोनों IC के 4 नंबर पिन पे देखिए यहाँ पे, सॉरी दोस्तों ये 5 है, ये 4 नंबर पे देखिए 0.7 वोल्ट आ रहा है और इसके भी 4 नंबर पे 0.7 वोल्ट आ रहा है। और ये जो सप्लाई का ये रजिस्टर है देखिए ये प्लस वोल्टेज का है दोस्तों। देखिए ये 16.4 वोल्ट आ रहा है और इस तरफ में देखिए 9.3 वोल्ट। ये 16 वोल्ट 16.5 और ये 9.3 वोल्ट। तो ये सप्लाई तो आ रहा है 8 नंबर पिन पे। देखिए ये 8 नंबर पिन 9.3 वोल्ट, ये 8 नंबर पिन 9.3 वोल्ट और ये 4 नंबर पे दोनों के नहीं आ रहा है। तो रजिस्टर सेम यूज किया है दोस्तों। देखिए ये 470 ओम्स का रजिस्टर है यहाँ पे।
देखिए यहाँ पर भी ये जो रजिस्टर है ये थोड़ा जला हुआ कुछ लग रहा है। देखिए सड़ गया है वो। ये भी 470 ओम्स का है। तो ये निकाल कर अभी हम चेक करेंगे और अगर फॉल्टी है तो इसे लगाकर आगे का वीडियो मैं आपको दिखाता हूँ। ठीक है दोस्तों। देखिए दोस्तों ये 470 ओम्स का रजिस्टर है। यहाँ से निकाल दिया मैंने। ये दोस्तों इसका वैल्यू बढ़ गया है। मैं आपको दिखाता हूँ मीटर में। देखिए 1.8 के ऊपर दिखा रहा है। ये 470 ओम्स का रजिस्टर है दोस्तों। यहाँ पे 470 ओम्स का रजिस्टर चाहिए। इसका वैल्यू बढ़ने से ये नेगेटिव सप्लाई जो है बास टेबल के एसी के ऊपर नहीं पहुँच रहा है। इसके लिए साउंड हमारा डिस्टर्ब आ रहा है दोस्तों। देखिए मैं अभी इसका ओके रजिस्टर आपको दिखाता हूँ। देखिए दोस्तों अभी ये मैंने दूसरा 470 ओम्स का रजिस्टर लिया है। ये पहले वाला 1.8 के हो गया। देखिए इसका भी वैल्यू मैं चेक करके दिखाता हूँ। ये 470 ओम्स का है। देखिए 0.46 ये 20 के रेंज में है। इसके लिए ऐसा बता रहा है। मैं इसका मीटर रेंज जो चेंज करता हूँ और फिर आपको दिखाता हूँ। देखिए दोस्तों 465 ओम्स का रजिस्टर है। यहाँ पे होना चाहिए था इतने ओम्स का। इसका वैल्यू बढ़ गया 1.8 के। तो इस सर्किट का जो IC है 4558 इसके 4 नंबर पे सप्लाई ड्रॉप हो गया नेगेटिव वोल्टेज। अभी मैं ये रजिस्टर यहाँ पे लगा के इसका साउंड ओके आ रहा है क्या आपको दिखाता हूँ। ठीक है दोस्तों। फ्रेंड्स अभी मैंने ये 470 ओम्स का रजिस्टर ऊपर से लगा दिया है PCB में। ये अगर ओके होता है तो मैं बाद में इसे नीचे से लगा दूंगा। देखिए मैं अभी इसे ऑन करता हूँ। देखिए अभी मैं ऑन किया। देखिए स्पीकर ऑन हो गया। देखिए साउंड हमारा अच्छी तरह से बज रहा है अभी। देखिए दोस्तों इसका बास का साउंड भी अच्छी तरह से आने लगा ऊपर का। देखिए दोस्तों अभी हमारा स्पीकर तो अच्छी तरह से बज रहा है। इसका जो डिस्टरबेंस था गाने में वो निकल गया। अभी इसके वोल्टेज भी आपको दिखाता हूँ। देखिए देखिए माइनस सप्लाई था 16.7 वोल्ट यहाँ पे आ रहा था। अभी 16.5 वोल्ट आ रहा है नेगेटिव और इस पॉइंट पे नहीं आ रहा था। देखिए 9.2 वोल्ट आ रहा है। ये सप्लाई एब्सेंट हो गया था। देखिए ये पिन है 4 नंबर का इसका बास टेबल का IC का। देखिए यहाँ पर भी आ रहा है 9.2 वोल्ट और इसके ये दूसरे IC के 4 नंबर पे भी 9.2 वोल्ट आ रहा है और इसके सारे वोल्टेज भी देखते हैं यहाँ के। दोस्तों इसके बाकी के पिनों पर जो 1-2 पिन है, 3 है, 5, 6, 7 इनके ऊपर तो वोल्टेज नहीं आता।
ये दूसरे वाले आईसी पे, और यहाँ पे 4 नंबर पे -9.2 वोल्ट और 8 नंबर पे 9.2 वोल्ट आना ज़रूरी है। और यहाँ पे नेगेटिव वोल्ट 9.2 वोल्ट 4 नंबर पे, और यहाँ पे 9.2 वोल्ट। और इनके बाकी पिन के ऊपर भी इसके वोल्टेज देखिए, पहले आ रहे थे, अभी ये नहीं आ रहे। यानी ये दो आईसी के 4 नंबर और 8 नंबर पे प्लस और माइनस जो सप्लाई है ये ओके आनी चाहिए, तभी हमारा स्पीकर सही ढंग से बजेगा, या फिर डिस्टर्ब साउंड आएगा। दोस्तों अगर मेरा यह वीडियो आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिए दोस्तों। मैं फिर से आपको एक बार रिक्वेस्ट करना चाहूँगा दोस्तों, अगर मेरा यह वीडियो आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करना। तो फिर मिलेंगे ऐसे ही एक नए वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय महाराष्ट्र।